Hi, good morning, my dear student. Today we will continue class 8 SST chapter, I think, 4, chapter tribal, the coups and the vision of golden age. My dear student, in this topic, in this chapter, we have discussed the topic, how did tribal groups live? How did tribal group live? And we have divided into that, we have discussed here how did tribal groups live. We have discussed here the there were four types on the basis of the tribal groups live. First, I taught you that some were hunters and gatherers. Second, some were jhum cultivators. And third, some herded animals. And the next last, that is, some took a settled cultivators. I mean to say that I have informed you, I have taught you about that how the tribal people live in their native lands. In this chapter, we have also discussed the which type of problem they faced during the colonial era. My dear student, why we read this chapter? Because of that, we will try to understand the problem which was faced by the native people in the colonial rule, in the colonial era, in the British era. Which type of problem? I hope you have remembered that the conditions of the native people that was not so good during that time. Dear student, here the main things which you have to understand. What? That is the tribal dikus and the vision of golden age. Why the chapter topic is that? Having read this whole chapter, you will understand why the chapter name is that. Okay, we have completed that topic. Today we will start the how did colonial rules affected, how did colonial rules affected tribal lives. Dear student, this is the very important things which you have to understand, that how did colonial rules, what I inform you, I taught you that during colonial times, the native peoples and their conditions was not so good. They faced so many miserable conditions. They were exploited by the British officials, and same the jodhars, the jamidars, moneylenders and saukars who were reached, and they tried to what? They want to make more profit. Unse wo khub laabh kamana chahte the. So that's why there has no humanity. कोई वहां मानवता नहीं थी, सिर्फ और सिर्फ इनकम और लाभ ही महत्वपूर्ण था. अब ऐसे कंडीशंस में जब ट्राइबल पीपुल चार चीजों पे अपना जीवन जी रहे थे, कुछ पशुपालक थे, कुछ शिकार और संग्राहक संस्कृति में अपना जीवन निर्वाह कर रहे थे, कुछ सेटल्ड कल्टिवेटर्स थे और कुछ झूम कल्टिवेशन करते थे. एक साल में एक जगह खेती करके अगले साल जंगलों को काट के फिर अगली जगह पहुंचना, फिर वहां के जंगलों को काटना, जलाना, खेती करना और फिर अगले साल नेक्स्ट प्लेस पे पहुंच जाना. तो ये दैट वाज द प्रोसेस विच दे लिव देयर लाइफ इन देयर रीजन्स. बट व्हेन द कॉलोनियल रूल्स, व्हेन द न्यू टाइप्स ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस, फॉरेस्ट्री एक्ट दैट वाज इम्पोज्ड ऑन देम, इट वाज वेरी डिफिकल्ट टू सर्वाइव इन द फॉरेस्ट. दे वर किक्ड आउट इन फॉरेस्ट. If your elder brother read in class 12th, then you should tell them that please tell me story of the Pahariyas and Santhals. What were their conditions? Who were Pahariyas and who were Santhals? आप अपने seniors से, अपने बड़े भाई से अगर कोई भी class 12th में पढ़ रहा हो तो उनसे इन चीजों पर बात करिए. आपको उन चीजों के बारे में पता चलेगा कि क्या आपको इस chapter में समझना है. छोटी छोटी चीजें आपको मालूम चलेगी. ओके, लेट अस कम टू डिस्कस योर टॉपिक्स. हाउ डिड कॉलोनियल रूल्स अफेक्ट ट्राइबल लाइव्स? द लाइव्स ऑफ द ट्राइबल ग्रुप्स चेंज ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल. लेट अस सी व्हाट दिस चेंज वेर. फर्स्ट, व्हाट हैपेंड टू ट्राइबल चीफ्स? फर्स्ट वी हैव व्हाट वी हैव डिस्कस्ड द फर्स्ट मोर इंपॉर्टेंट थिंग्स द ट्राइबल चीफ्स.
ट्राइबल चीफ्स, व्हाट हैपेंड विद देम. आई एम डिस्कसिंग, व्हाई आई एम डिस्कसिंग पर्टिकुलर पॉइंट ट्राइबल चीफ्स, बिकॉज इफ यू विल अंडरस्टैंड दैट व्हाट हैपेंड विद द ट्राइबल चीफ्स, तो क्या हुआ होगा. यदि मुखिया के साथ ऐसा हुआ तो सामान्य जो नेटिव्स थे, जो ट्राइबल पीपल्स थे, उनके साथ क्या हुआ होगा. इन चीजों को समझने के लिए पहले आप ट्राइबल चीफ्स को समझिए क्या हुआ. कह रहा है बिफोर द अराइवल ऑफ द ब्रिटिश इन द मेनी एरियाज द ट्राइबल चीफ्स वर इंपॉर्टेंट पीपल. दे इंजॉयड द सर्टेन अमाउंट ऑफ इकोनॉमिक पावर एंड हैड द राइट टू एडमिनिस्टर एंड द कंट्रोल देयर टेरिटरीज. द ट्राइबल पीपुल्स हु आई मीन टू से द ट्राइबल पीपुल्स चीफ्स इट मीन द हेडमैन ऑफ द ट्राइबल्स. They have some economic power, they have some administrative power on their territories. They uses that. They enjoyed that. But the situation totally changed when the outsiders entered their area. In some places, they had their own police and decide on the local rules on land and forest management. Under British rule, the functions and the powers of the tribal chiefs changed considerably. They were power. They were allowed to keep their land. What? Titles over the cluster of village and rent out lands. But they lost much of their administrative power and were forces of allow. Follow laws made by the British officials in the India. Here, that is a very important thing which you have to point out. What? क्या करना है आपको, क्या देखना है कि आपको देखना है कि पहले जो मुखिया थे उनको वो सारे अधिकार थे अपने क्षेत्र में शासन करने का अधिकार, अपने क्षेत्र में कुछ अधिक कुछ इकोनॉमिक अधिकार, इट मीन्स कैसे रेवेन्यू कलेक्ट करना है. एंड वन मोर थिंग्स ऑल्सो दैट इफ द आउटसाइडर्स इट मीन ट्रेडर्स इट मीन्स स्मॉल सेलर्स want to purchase their goods in their areas, first they have to took permission from them. Unse permission lena padta tha. And that's why I am saying they have certain amount of economic power. The chieftains play very important role in their areas. But what happened with them? In the some places they, what? In the some places they had their own police also and decided on the local rules on the land and forest management. But after the, when the colonial rulers entered in their area, they imposed the various rules and regulations. They were allowed to keep their land. What? The administration, I mean to say that it is a very important thing. Jab wahan pe, jab angrejon ke aane se pehle, bahut sare aise kshetr the, jisme adivasiyon ke jo mukhiya the, woh mahatvapurna sthan pe rahe. Unka tha. उनके पास औरों से ज्यादा आर्थिक ताकत थी, इकोनॉमिक पावर थी, और वो अपने क्षेत्र पे नियंत्रण भी रखते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर भी थी उनके पास. कई जगह अपनी उनकी पुलिस होती थी और वे जमीन एवं फॉरेस्ट जो मैनेजमेंट के स्थानीय नियम खुद बनाते थे. ब्रिटिश शासन के तहत आदिवासी मुखियाओं के कामकाज और अधिकार काफी बदल गए. जब ब्रिटिश इंपीरियल रूल आया तो इनके काम करने के ढंग रंग सब बदलने लगे. Why? Because the imperial officials, they imposed their rules. That was totally against the right of the tribal peoples. मुखियाओं के कामकाज के तरीके बदल गए क्योंकि कई कई गांव पर जो जमीनों पे मालिकाना हक जो उनको मिल रहा था, लेकिन अब वो जो imperial rulers के आने के कारण, officials के आने के कारण वो शक्तियां उनसे छीनने लगी. ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा बनाए गए नियमों को मानने के लिए वो बाध्य कर दिए गए. देवर कंपेल टू व्हाट? देवर कंपेल टू ओबे द राइट्स, देवर कंपेल टू ओबे द रूल्स एंड रेगुलेशन विच वॉज इम्पोज बाय द ब्रिटिश इंपीरियल्स. आई मीन टू से दैट ब्रिटिश ऑफिसर्स, ब्रिटिश शासन के द्वारा जो कानून लगाए गए अब उनको मानने के लिए उनको बाध्य होना पड़ा. दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. और उससे ज्यादा क्या हुआ, कहता है कि द ट्राइबल चीफ्स चेंज्ड कंसिडरेबली, दे वर अलाउड टू कीप देयर लैंड
टाइटल्स ओवर द क्लस्टर ऑफ विलेज एंड रेंट आउट लैंड्स बट दे लास्ट मच ऑफ देयर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर एंड वेर फोर्स टू फॉलो लॉ मेड बाय ब्रिटिश ऑफिसर्स इन द लैंड दे हैड ऑल्सो टू पे द ट्रिब्यूट टू ब्रिटिश एंड द डिसिप्लिन द ट्राइबल ग्रुप्स ऑन द बिहाफ ऑफ द ब्रिटिश दे लॉस्ट देयर अथॉरिटी दे हैड अर्लियर एंजॉय एमंगेस्ट देयर पीपुल एंड वर अनेबल टू फुलफिल देयर ट्रेडिशनल फंक्शंस दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स द होल अथॉरिटी दैट वॉज टेकन बैक बाय द ब्रिटिशर्स द चीफटेन्स दे वर एज लाइक ए राजा इन देयर एरियाज आई मीन टू से स्मॉल किंग इन देयर एरियाज हु हैव ऑल्सो अथॉरिटी ड्यूरिंग दैट टाइम बट वेन द ब्रिटिश ऑफिशियल्स इंटर देयर लैंड That all taken back, उनसे वो सारे चीज छीन लिए गए यहां तक कि जो अंग्रेजों ने नियम बनाए उनको मानने के लिए उनको बाध्य भी होना पड़ा अब अंग्रेजों को उन्हें गिफ्ट देने पड़ते थे अंग्रेजों को जो रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से उन्हें अपने समूहों को डिसिप्लिन रखना होता था और उनके पास जो ताकत थी अब वह भी खत्म हो गई जो उनके अपने पावर्स थे वो भी धीरे धीरे समाप्त हो गए और वे परंपरागत कामों में करने के लिए मतलब जो ट्रेडिशनल वर्क थे उसको करने के लिए वो बाध्य हो गए हियर द मास्टर्स आई मीन टू राजास ही आल्सो व्हाट हेल्पलेस टू एक्सेप्ट दैट ऑक्यूपेशन जो उनके ट्रेडिशनली ऑक्यूपेशन थे उनको करने के लिए वो बाध्य हो गया दे आल्सो हैड टू पे What tribute to the British and the discipline the tribal groups on the behalf of the British? They lost their authority they had earlier enjoyed amongst their people and were unable to what fulfill their traditional functions. That is what happened with the chieftains. I mean to say the chief of the tribal peoples. Next. What happened to the shifting cultivators? That is also, it is very interesting when you will read your book, then you find that what happened to the shifting cultivators. No doubt they were kicked out in their areas. What? They were threw, fek diye gaye wo, apne chhetra se nikal gaye. The British were uncomfortable with groups who moved about and did not have fixed home. They wanted The tribals, the tribals groups to settle down and become peasants cultivators. Settled peasants were easier to control and administer than people who were always on the move. It means the shifting cultivators. What? I am telling about the shifting cultivators. Here, What happened with the shifting cultivators? That is the important things. Shifting cultivators. What happened? With them? ब्रिटिशर्स क्या किया उन्होंने जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे उनको पहले उनकी स्थिति को चेंज करना शुरू किया क्योंकि ये उतना ही कठिन था ब्रिटिशर्स के लिए कि शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर कंट्रोल कर पाना क्योंकि वो साल दर साल एक स्थान से दूसरे स्थान तक वो मूव करते रहते थे अकॉर्डिंग टू ब्रिटिशर्स इट वॉज टू डिफिकल्ट टू कंट्रोल द शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स Why? Because they were not settled one place. The settled cultivators, they were controlled very easy way than the shifting cultivators. Shifting cultivators ke tulna mein, comparison than shifting cultivators, to control the settled cultivators, that was easy. Ya asaan tha unke liye. Aur isi liye wo chahte the, Britishers chahte the, ki shifting cultivators, they change himself as a settled cultivators.
इसलिए चाहते थे कि जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स हैं वो अपनी स्थिति को चेंज करके सेटल्ड कल्टीवेटर्स के रूप में अपने को कन्वर्ट कर लें। दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स व्हाट आई टोल्ड यू विल सी व्हाट दैट पॉइंट द शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स व्हाट हैपेंड विद देम। इफ यू विल डिस्कस दैट टॉपिक यू कैन इजीली अंडरस्टैंड कि आप ब्रिटिशर्स ये चाहते थे कि उनकी चीजों को क्या किया जाए, पूरी तरीके से बदल दिया जाए, उनकी स्थिति को बदल दिया जाए। द ब्रिटिशर्स ऑल्सो वॉन्टेड रेगुलर रेवेन्यू सोर्सेज फॉर द स्टेट, सो दे इंट्रोड्यूस लैंड सेटलमेंट्स, दैट इज दे मेजर्ड द लैंड, डिफाइंड द राइट्स ऑफ ईच इंडिविजुअल टू दैट लैंड एंड फिक्स्ड द रेवेन्यू डिमांड फॉर द स्टेट। सम पीजेंट्स आर डिक्लेयर्ड लैंड ओनर्स, अदर्स टेनेंट्स, एज यू हैव सीन चैप्टर टू, द टेनेंट्स वर टू पे रेंट टू द लैंड ओनर्स who in turn paid revenue to the state। आपने देखा कि ये इनके साथ क्या हो रहा था। कहता है कि अब अंग्रेज ऐसा सोच रहे थे कि ऐसे समूह जो एक जगह से दूसरी जगह तक भटकते थे, जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे, वो अंग्रेजों के लिए एक परेशानी का सबक बन गए। अब अंग्रेज चाहते थे कि वो एक जगह स्थायी जीवन जिए और अस्थायी जीवन जीते हुए वो लोग अपने को सेटल्ड कल्टीवेटर्स के रूप में बदल लें। सेटल्ड कल्टीवेटर्स के रूप में रहने पे किसानों को कंट्रोल करना आसान था और अंग्रेज अपने शासन के लिए एक और चीज वो चाहते थे कि उनकी इनकम भी बढ़े, वो प्रॉफिटेबल कंडीशंस में आए। और फिर इसीलिए वो जमीन के बारे में कुछ नियम लागू कर दिए, जमीनों के ऊपर कुछ कानून बना दिए और इन्हें जमीनों का मेजरमेंट करके प्रत्येक व्यक्ति को कुछ हिस्सेदारी इसमें दे दी गई। उन्होंने यह भी तय कर दिया कि किसे कितना लगान देना होगा, किसे कितना रेवेन्यू टैक्स देना होगा, जैसा कि आप चैप्टर टू में पढ़ चुके हैं। पट्टेदार भूस्वामियों को जो टेनेंट्स थे, टेनेंट्स लैंड ओनर्स को टैक्स देते थे, रेवेन्यू टैक्स चुकाते थे एंड फिर Tenants were to pay rent to the landowners and who in turn paid revenue to the state. और वो फिर स्टेट को रेवेन्यू पे करता था। इन चीजों के बारे में पढ़ा। अब झूम कल्टीवेटर्स को स्थायी रूप से बसाने की अंग्रेजों की कोशिश बहुत कामयाब नहीं रही। They were not success to change their occupations. I mean to the shifting cultivators' occupations. They were not success. I mean to say that imperial officials, they were not success to change the shifting cultivators' occupations. इट वॉज डिफिकल्ट फॉर देम बिकॉज वाई, कहता है कि जहां अब क्या थी, कहता है कि ब्रिटिश एफर्ट टू सेटल झूम कल्टीवेटर्स वॉज नॉट वेरी सक्सेसफुल। सेटल्ड प्लाउ कल्टीवेशन इज नॉट इजी इन एरिया वेयर वाटर इज सेकर एंड द सॉयल इज ड्राई। इन फैक्ट झूम कल्टीवेटर्स हु टू प्लाउ कल्टीवेशन एल्ड्स, सो द झूम कल्टीवेटर्स in the northeast india insisted on the what continuing with their traditional practices facing widespread protest the british had to ultimately allow them to ride the carry to the shifting cultivators in the some part of the forest. This is what Arthur wanted to inform you that jo shifting cultivators the jo jhoom krishi karne wale log the इनको बसाने के लिए जो इतना प्रयास किया वो पूरी तरीके से सफल नहीं रहे। क्यों? क्योंकि जहां पानी कम हो, जहां वाटर फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है और मिट्टी जहां पे ड्राई हो, सॉइल ड्राई हो, हलों से खेती करना आसान नहीं होता। बल्कि हल की मदद से खेती करने वाले जो झूम कल्टीवेटर्स थे को अक्सर हमेशा नुकसान ही हुआ, क्योंकि उनके खेत अच्छी तरह से उपज नहीं देते थे, फर्टिलिटी रेट नीचे थी। इसलिए पूर्वोत्तर के राज्यों में झूम काश्तकार जो थे, झूम कल्टीवेटर्स जो थे, इस बात पे अड़े रहे कि उन्हें परंपरागत ढंग से खेती करने दिया जाए और फिर उस पर व्यापक विरोध किया गया। उन लोगों ने काफी विरोध किया और जिसके फलस्वरूप बाद में अंग्रेजों को इनकी बात माननी पड़ी और ऐसे कबीलों को जंगलों के कुछ हिस्सों में घुमंतू खेती करने की छूट दे दी गई। ऑब्वियसली द प्रॉब्लम ऑफ द शिफ्टिंग कल्टीवेटर वॉज जेन्युइन बिकॉज द झूम कल्टीवेटर्स दे लिव्ड इन द माउंटेन एरिया, देयर सॉइल वॉज वेरी ड्राई एंड विद द हेल्प ऑफ प्लाउ एंड द हो एंड दे कैन नॉट प्रॉपरली प्लगिंग देयर फील्ड्स
in the absence of water, in the absence of the fertility of the soil, they were unable to be in the profitable conditions. If the fertility of the soil that was very low, how can it possible that they can grow the huge amount of the crops? So that's why they denied. That's why they protest the rules which was implemented by the British officials. And at last, what happened? At last, Britishers had to ultimately allow them to ride the carry on the shifting cultivation in some part of the forest. That's the result. It was a very interesting. First, we have seen the British officials want to impose on their rules, and then after we have seen the huge protest which was done by the shifting cultivators, and their problem was genuine. Having known their problem, British officials permitted them, allowed them to do the work, I mean to zoom cultivation in their inner part of the mountains. Unhe kuch kshetron mein is karne ki chhoot de di. Forest law and their impact. That is the very important topic. Forest law and forest law and their impact. Forest law and their impact. In this topic, we will try to understand that which type of law imposed on forest by the imperial rulers and what was their impact on the tribal peoples. The life of the tribal groups, as you have seen, was directly connected to the forest. So the change in forest law had a considerable effect on the tribal lives. The British extended their control over all forest and declared that forest reserve forest, for they produced timber which the Britishers wanted. In these forests, people were not allowed to move freely. They practiced jhum cultivation, collect fruits or hunt animals. How were jhum cultivators to survive in such situations? Many were therefore forced to move to other areas in search of work and livelihood. That is the main important things which you have to understand. When the British officials imposed the forest rule, forest law, when they imposed on forest law, the problem of the tribal people increased in huge amount. As you know that the tribal people and their livelihood based on the forest code. We have discussed the shifting cultivation. It is also directly connected with the forest. The tribal people and their whole life depend on the forest goods like the fruits, the practice of jhum cultivations, and herders, they with their animals they move one place to other place. And when the forest rules implemented, they were strictly kya kar diye gaye, they have no right to enter in forest. Forest people were not allowed to move freely in their jungle. That is the very different situation, critical situation for the tribal peoples. The forest that has own property, but after British imperial rulers, what happened? Forest war, क्या किया गया उनसे? उनके जंगल उनसे छीन लिए गए. अब उन्हीं जंगलों में जिसमें अपना जीवन जी रहे थे, उन्हीं जंगलों में उन्हें जाने से रोक दिया गया. वन कानून जो बदले, आदिवासियों के जीवन पे बड़ा प्रभाव डाला, और यह असर एक विरोध के रूप में दिखाई देता है. अंग्रेजों ने सारे जंगलों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया. ब्रिटिशर्स कंट्रोल द होल फॉरेस्ट एंड फॉरेस्ट वर क्या किए गए? फॉरेस्ट वर रिजर्व, फॉरेस्ट वर चेंज देयर सिचुएशन, दे रिजर्व फॉरेस्ट, दे कैन रिजर्व फॉरेस्ट. उन्होंने क्या किया? जंगलों को रिजर्व फॉरेस्ट के रूप में बना दिया. उन्होंने उस जंगल को एक सुरक्षित जंगल के रूप में सेट कर दी. दैट इज द सिचुएशन ड्यूरिंग इंपीरियल.
time. And how can the tribal peoples face that? I hope you will understand what I am saying here. आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से हुआ होगा. जब अंग्रेजों ने सारे जंगलों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था और जंगलों को स्टेट की प्रॉपर्टी बना दिया, तो जंगलों और जंगलों को रिजर्व वायर के रूप में, रिजर्व फॉरेस्ट के रूप में घोषित कर दिया. तो ऐसे जंगल जहां पे ये ट्राइबल पीपल्स रहते थे, उनकी जरूरतें कैसे पूरी होती है? अंग्रेजों ने जंगलों से बहुत सारी कीमती चीजें प्राप्त करने के लिए, कीमती लकड़ियां पैदा होती थी, इसीलिए उन्होंने जंगलों को क्या किया, प्रोटेक्ट कर दिया, रिजर्व कर दिया और ये कह दिया कि अब ट्राइबल पीपल इस जंगल में मूव नहीं कर सकते. दे वर नॉट अलाउड टू मूव फ्रीली इन फॉरेस्ट. दे इंप्लीमेंटेड दैट रूल एंड सपोज वॉट हैपेंड विद देम, देयर होल लाइवलीहुड डिपेंड ऑन द फॉरेस्ट. उनकी पूरी जिंदगी जंगल पर डिपेंड थी. जब उन्हें जंगल में ही नहीं जाने दिया जाएगा तो फिर वो कैसे जंगल में रहेंगे? ऑब्वियसली इट वॉज द वेरी क्रिटिकल सिचुएशन फॉर देम. मेनी वर देयर फॉर फोर्स टू मूव ऑन अदर एरिया इन सर्च ऑफ वर्क एंड लाइवलीहुड. और इसके लिए फाइनली ये लोग जंगलों को छोड़कर दूसरे इलाकों में अपने दूसरे व्यवसाय में अपने जीवन जीने के लिए ढूंढना शुरू कर दिया. कहने का सेंस ये है कि जब झूम कृषि बंद कर दी गई, जंगलों पे उनके सामानों को लेने से रोक दिया गया, ऐसी स्थिति में क्या हुआ? ऐसी स्थिति में अब ये सारे लोग जो फॉरेस्ट पीपुल्स थे, ये बहुतों को अपने काम और रोजगार की तलाश में मजबूर होकर दूसरे क्षेत्र, दूसरे इलाकों में जाना पड़ा. जंगलों से बाहर निकल करके वो दूसरे क्षेत्रों में आए. इट मीन्स टोटली अनएम्प्लॉय हो गए वो. और जैसे ही जंगलों, अंग्रेजों ने जंगलों के भीतर आदिवासियों के रहने पर पाबंदी लगाई, उनके सामने समस्या पैदा हो गई. समस्या ये थी कि रेलवे स्लीपर्स के लिए पेड़ काटने की लकड़ी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए मजदूरों का इंतजाम कहां से होगा? क्योंकि जब ये फॉरेस्ट पीपल उनके साथ थे तो रेलवे के स्लीपर्स को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम आसानी से उनसे ले लिया करते थे. लेकिन जैसे ही ये रूल्स इम्पोज किए गए कि द फॉरेस्ट पीपुल्स दे वर फ्रीली नॉट मूव्ड इन फॉरेस्ट, सो दैट्स व्हाई व्हाट इन द सर्च ऑफ देयर एम्प्लॉयमेंट दे क्या कि वो दूर निकल गए, उन इलाकों में गए जहां उनको व्यवसाय मिले, उनके अपने क्षेत्रों में जाना, दूसरे क्षेत्रों में जाना पड़ा. और तब द ब्रिटिशर्स फेस द स्कार्सिटी ऑफ द लेबर, चीप लेबर फॉर देयर स्लीपर्स. अपने स्लीपर्स को ढोने के लिए सस्ते श्रम की उनको कमी महसूस हुई. बट वंस द ब्रिटिशर्स स्टॉप द ट्राइबल पीपुल फ्रॉम द लिविंग इन साइड फॉरेस्ट, दे फोर्स द प्रॉब्लम फ्रॉम वेयर वुड द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गेट इट्स लेबर टू कट ट्री फॉर द रेलवे स्लीपर एंड द ट्रांसपोर्ट लॉग्स. द कॉलोनियल्स ऑफिशियल्स केम अप विद द सॉल्यूशंस. They decided that they would give jhum cultivators small patches of land in the forest and allow them to cultivate these on the conditions that those who lived in the village would have to provide labor to the forest department and look after the forest. So in many regions, the forest department established forest villages to ensure the regular supply of the cheap labor. Ab, जब उन्हें यह समझ में आया ब्रिटिशर्स को कि अगर इन्हें झूम कल्टीवेशन से रोका जाएगा तो हमें, हमारे लिए चीप लेबर मिलना मुश्किल है, तो इन्होंने, ब्रिटिश ऑफिसर्स ने इसका एक हल ढूंढा. और वो हल था उनका कि उन्होंने तय किया कि कुछ झूम कल्टीवेटर्स को जंगल में जमीन के छोटे टुकड़े दिए जाएंगे और उन्हें वहां खेती करने की छूट भी होगी, बशर्ते वो लोग गांव में रहने वालों को वन विभाग के लिए क्या करना पड़ेगा, चीप लेबर प्रोवाइड कराना पड़ेगा. और यह चीप लेबर उन्हीं के लिए, अपने हेल्प के लिए जरूरी थी. जंगलों की देखभाल भी उन्हें करनी पड़ती, एक शर्त उनके ऊपर यह भी लगाई गई. इस तरह झूम कृषि करने वाले लोग, बहुत सारे इलाके धीरे धीरे जंगलों में स्टेब्लिश होने लगे. क्योंकि इसके पीछे का रीजन क्या था? इसके पीछे का रीजन था ब्रिटिश ऑफिसर्स को सस्ता श्रम मिले,
अपने काम करने के लिए, स्लीपर्स को ढोने के लिए, लकड़ियों को काटने के लिए ये जूम कल्टीवेटर से अपने काम निकाल ले। आई मीन टू से दैट इट वॉज द प्रॉब्लम ऑफ द ब्रिटिश ऑफिशियल्स इन द एब्सेंस ऑफ द फॉरेस्ट पीपुल्स हु वर किक्ड आउट ऑन द बेसिस ऑफ द फॉरेस्ट एक्ट दैट वॉज टोटली दैट वॉज वॉट दैट वॉज नॉट इन फेवर ऑफ द ब्रिटिशर्स। सो दैट्स वाई ब्रिटिशर्स री चेंज देयर रूल्स विच वॉज इम्पोर्ट ऑन द फॉरेस्ट। जंगलों पर जो उन्होंने कानून लगाया उसको उन्होंने चेंज कर दिया। अब उन्होंने कहा कि कुछ फॉरेस्ट ड्वेलर्स को, कुछ फॉरेस्ट पीपुल्स को उनके जंगलों में रहने की छूट दी जाएगी, कब, जब वो अब सस्ता शराब उनके लिए पहुंचाएंगे, वो जंगलों में रहेंगे और जंगलों में जंगलों की सुरक्षा करने का काम करेंगे। और इस तरीके से छोटे छोटे समूह जंगलों में बन गए। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर बात करेंगे इसके आगे। गुड बाय एंड टेक केयर।